والصلاه والسلام على سيدنا ومولانا محمد الذي كان صديقا في تصديقاته عادلا في احكامه غنيا في امواله عليا في درجاتي فاطما في تطهيراتي حسنا في صفاتي شهيدا في تجلياتي زين العابدين بعباداتي باقرا في علم الاولين والاخرين بمعلوماتي صادقا في اقوالي كاظما في جميع احوالي متمكنا في مقام الرضا جوادا كفه عند العطاء هاديا الى سبيل النجاه عسكريا مع الغزاه مهديا الى تاريخ اليقين غوث العالمين معين المله والدين أشرف الأولين والآخرين صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اے نبی ہم نے آپ کو چشم دید گواہ بنا کر دیا او مائی بیلوڈ پروفیٹ آئی سینڈ یو آئی ویٹنس اس میں یا ایھا النبی کے بعد ہے ارسلناک آپ کو بھیجا بھیجنے کی بات ہو رہی ہے یا آپ کے بھیجے میں ضرور آ جائے کیونکہ بھیجنے کے لیے تین بات ضروری ہے ہر بھیجنے کے لیے تین بار ضروری ہے اگر تینوں میں سے ایک کم ہو جائے تو مائی کا لال بھیج ہی نہیں پائے گا ہمت نہیں ہے کہ بھیج دو کولو چیز اور تین میں سے ایک کم ہو جائے بھیجنے والا بتا جب بھیجنے والا نہیں ہے تو کیا بھیجیے کون بھیجے گا اور دوسرا آنے والا کوئی آنے والا نہیں تو کہاں بھیجو گے اور تیسرا پانے والا نہیں کہاں بھیجو گے ایک چھوٹ پوسٹ کارڈ بھیجو سرنام تو بھیجنے والے آپ پانے والا آپ کا باپ اور جو گیا وہ لیٹر ہے اب لیٹر نہ ہو تو کہاں جائیں اور باپ نہ ہو تو کون لے اور یہاں بیٹا نہ ہوئے تو بھیجے کی ہمیں کہیں پیسہ بھیج کے دیکھو نہ بھیجنے والے آپ ہیں جانے والا روپیہ ہے پانے والا ایڈریس ہے تو ہر بھیجنے میں یہ تینوں چاہیے بھیجنے والا بھی ہوئے جائے والا بھی ہوئے پائے والا بھی ہوئے اور جب اللہ نے بھیجا ہے تو اس بھیجنے میں بھی تینوں چاہیے تینوں ہے بھیجنے والا اللہ آنے والے رسول اللہ بھیجنے والا اللہ آنے والے رسول اللہ اور بندوں کی طرف لوگوں کی طرف بندوں کی طرف تو خدا نے نبی کو بندوں کی طرف بھیجا ارسلنا کا اے محبوب ہم نے تمہیں بھیجا کہاں بھیجا ہے بندوں کی طرف دوسرے شبدوں میں بھی یوں بھی کہہ سکتے ہو کہ خدا بزرگ و برتر نے نیچے والوں کے رستہ بتاوے کے لیے بیچ والا بھیجا
उतार रहेगा दिमाग में। खुदाए बुजुर्गो बरतर ने नीचे वालों की इसलाह के लिए, करेक्शन के लिए, पथ प्रदर्शन के लिए, रास्ता बतावे के लिए, प्रॉपर गाइडेंस के लिए बीच वाला भेजा। अल्लाह ने नबी को बंदो, अल्लाह बंदे बीच में नबी कड़ी है और बहुत बड़ी है। जो बीच में होता है ना रब बंदे के बीच में, भेजने वाला, आने वाला, पाने वाला, दिमाग में जोर लगाओ। भेजने वाला जाने वाले की तरह नहीं होता, जाने वाला भेजने वाले की तरह नहीं होता और पाने वाला आने वाले की तरह नहीं होता। जैसे यहां से सुरनाम तू योरो भेजो, भेजने वाले आप हैं, आप अलग हो, जाने वाला योरो है, वो अलग है और पाने वाला आपका भाई है, वो योरो की तरह नहीं है। पाने वाले आने वाले की तरह नहीं होते। पोस्ट कार्ड भेजा तो पाए हम पोस्ट कार्ड, आवा पोस्ट कार्ड, हम पोस्ट कार्ड की तरह नहीं है। तो अल्लाह ने नबी को भेजा बंदों की तरह, कोई बंदा ना समझे कि हम नबी की तरह है। तो अल्लाह है मुर्सिल भेजे वाला, नबी आवे आने वाले बंदों की तरह। यानी खुदाए बुजुर्गो बरतर ने नीचे वालों की इसलाह के लिए बीच वाला भेजा। और जब बीच में जो होता है ओकर क्वालिटी और है। जो बीच में होता है ना ऊपर के बराबर होता है ना नीचे के बराबर, जो मिडिल में है, जो मिडिल में है ना अपर के बराबर है ना लोअर के बराबर। अभी हमारे लड़के इम्तहनवा में जब पास हो जाते थे तो आए, ए गुड न्यूज माई डैड, डैड ए गुड न्यूज फॉर यू। जब हम इंडिया में अंग्रेजी सीख रहे थे तो हमें बतावा हुआ कि बाप के लिए अंग्रेजी में फादर है। फिर जब और तरक्की हो गई देश की तो फादर बदल गया, डैडी हो गया। अब जब और तरक्की भाई तो डैडियो खत्म हो के डैड हो गया। अब अल्लाह जाने वो कौन तरक्की है जिसमें ये डैड हो जाए। Dad, a good news for you. What a good news, my sweetheart. What a good news. I stood second division in my examination. I passed second division. The second division, first division के बराबर है का? Second division, first division के बराबर है? Second division, third division के बराबर है? काहे बीच में है, ना ऊपर के बराबर है? नीचे के बराबर है। ए रसूल, हमने तुमको बीच में रखा है, न खुदा के बराबर समझा जाएगा न बंदों के बराबर समझा जाएगा। जो नबी को खुदा के बराबर समझेगा वो गाली है, गाली। जो बंदों के बराबर समझेगा वो बागी है। ये हम सुन्नियों की किस्मत अच्छी है, ना हम गालियों में है ना बागियों में। जो बिछवा में होता है उसकी क्वालिटी हो रही है, बीच वाली उंगली ऊपर वाली से डायरेक्ट खटाखट खटाफट झटाझट। कोई सोर्स नहीं चाहिए, कोई वसीला नहीं चाहिए, डायरेक्ट बीच वाली उंगली मिला देख, बीच वाली उंगली ऊपर वाली से डायरेक्ट। लेकिन नीचे वाली उंगली ऊपर वाली से मिलना चाहे तो जब तक बीच वाली से ना मिलाए ऊपर वाले से मिल नहीं सकती। ए रसूल, तुम बीच की कड़ी हो।
अल्लाह से मिल सकते हो, मेराज गवाह है डायरेक्ट मिल सकते हो, जिब्रील रुक जाएंगे मगर तुम डायरेक्ट मिल सकते हो। लेकिन बंदा अल्लाह से मिलना चाहे तो जब तक रसूलुल्लाह से ना मिले अल्लाह से मिल नहीं सकता। ई मोड़ पर एक ऐसी मिसाल हम दे दी कि हिमालय अपनी जगह से हिल सके, हिंद महासागर छुराए जाए, लेकिन हमारी दी हुई मिसाल का ना कोई हिलाई पाई है ना छुराए सके। उतनी बेला वो टाइम ईमान की हालत में ना रहे, ईमान इस्लाम एक्सेप्ट नहीं किया, स्वीकार नहीं रहा, मानी नहीं। वो बेटा जो ने बात जो वक्त की हम बात कर रहे हैं वो टाइम की काबे की तरफ पिछिया किए हुए बैठे नमवा बताएंगे, डिटेल हम बताएंगे, पिछिया काबे की दीवरिया की तरफ करके बैठे हैं, कौनो वादा बनाई काबे का, पीठ से काबे की दीवार तनखा वादा बनाई, कुफर की हालत में ही सही है। तो चाहे काबे की तरफ कोई पीठ करे या काबे के काबा, हाँ जी आओ शहंशाह का रोजा देखो, काबा तो देख चुके, काबे का काबा देखो। जब हम मदीना गए तो देखा जाली के सामने भी कुछ लोग पीठ किए खड़े, हमने कहा भैया ये आदत कहां से पड़ी, बोले वही काबे की पिता वो पीठ किए हुए थे मदीने की तरफ, हम पीठ किए हुए काबतुल्लाह की तरफ, उनकर पीठ रही है, रसूलुल्लाह की तरफ हमारा पीठ है। मालूम हुआ वह बेअदब रहा, यहू बेअदब रहा, वह कुफर की हालत में रहा, यहू कुफर की हालत में आए, ऐसे ही हालत में ऐसी हरकत हो। इतने में एक चुगलखोर आया, चुगली खाए वाला, ना नाश्ता खाए ना रोटी खाए ना दाल भात खाए, चुगली खाए। अबे जौन चुगली से ना खून बने, चुगली खाए से बॉडी बिल्डअप होती है ना ही होती, चुगली खाते रहो प्रोटीन मिलवा नहीं करी है बॉडी को, तो काहे बेकार की चीज खाते हो, रोटी खाओ कुछ दम हो, भात खाओ कुछ स्टार्च पैदा हो, मछली खाओ कुछ रंग आवे। चुगली खाता आवा आवाए के अपनी भाषा में, हम आपकी भाषा बन जाएंगे, ये उमर कुछ सुने हो काय 39 मुसलमान हो ही गए, 39 अरब बिके मुस्लिम। अबे जैसे कोई जख्म पे नमक छिड़क दे, घुसाई गए उनके ख्याल में 10-12 रहा, हाँ देखते देखते 39 39 हो ही गई अगिया बैताल। गुस्से में आए के मुंह फुलाए के छतिया निकाल के तलवरिया उठाए के हवा में लहराए के बोले 39 हो ही गए, 40वां नहीं होने दूंगा, 40वां 39 के बाद 40th है तो 39 होंगे, 40th नहीं होने दूंगा। तलवरिया निकाल के हवा में लहरा के मुआ फुलाई के किया दिखाई की, हवैया में लहराए के तलवरिया की धार दिखाई के बोले 40वां नहीं होने दूंगा, का बोले 40वां, अरे समझा करो, आज भी कई लोग हैं जो
मर जाके बाद 40वां नहीं करते, उन्हीं का असर लिए बैठे हैं। नहीं होने दूंगा। तलवरिया दिखाई के कही रहा कि 40वां नहीं, तब तो हमारे ऊपर असर पड़ा। बेटवा 40वां हम करी, बीबी 40वां हम करी, अम्मा 40वां हम करी, अपने पीर का 40वां हम करी, कोई असर पड़ा? तलवरिया दिखाई तो असर नहीं पड़ा हम पे। मिसवार दिखाई के कहा था 40वां नहीं। जो सुन्नी कौन तलवार की धार से न डे रहा है, वो तो हर लोटा से डे रही। चालीसवां नहीं होने से अखिया निकाल दी, गलवा फुलाई, छटिया चौड़ाई, 40वां नहीं होने दूंगा। और अल्लाह के घर में चैलेंज, सबसे बड़े घर में ना ही हो दे भाई 40वां। और उधर अल्लाह की रहमत देकर रही है। क्या बोला तू? तू अपने को समझता तू है क्या? मेरी बधाई जमीन पे चलता है, 40वां नहीं होने देगा? मेरा दिया हुआ खाता है, मेरा दिया हुआ पहनता है, मेरे दिए हुए दिमाग का गलत इस्तेमाल करता है, 40वां नहीं होने देगा? स्टैंड अप, चल मेरे हबीब, चल मेरे नबी तक। बढ़ाया 40वां नहीं होने आगे चलते अखिया मिलाई के। जिया भरमाई के। अरे चलता हूं, 40वां नहीं होने देगा, 40वां तू ही है। हिस्ट्री विटनेस आए, इतिहास गवाह है कि निगाहे उमर निगाहे रसूल से, निगाहे रसूल निगाहे उमर से टकराई। अखिये अखिल में बदिया हो गई, दामने उमर हिलाए के नबी कहीं का तो हार ईमान लावे का टेमुआ नहीं आवा। नबी के चरणों पर गिर गए और आवाज निकली तो निकली अशद और जब सुन्नियों ने सुना कि उमर इब्ने खत्ताब हजरत उमर हो गए, फारूक आजम हैं, इंतखाबे मुस्तफा हैं, बिलवेड ऑफ बिलवेड हैं, महबूब के महबूब हैं, और यही 40वीं है। तब सारे सुन्नियों ने कसम खा लिया, ईरान तूरान रहे चाहे मर जाए, हम 40वां नहीं छोड़ेंगे, हम 40वें को नहीं छोड़ेंगे, दामन उमर को नहीं छोड़ेंगे। एक बात बताओ, जब अल्लाह ने ये इरादा किया कि उमर को हजरत उमर बनाना है या काफिर को मुसलमान बनाना है, तो नबी के पास काहे भेजा? डायरेक्ट क्यों नहीं बुलाया? बेहतरीन जगह पर थे, मुताफ में, काबा के अंदर, हरम में, वहीं से डायरेक्ट बुलाई लेते। अल्लाह डायरेक्ट क्यों नहीं बुलाया? तब अल्लाह को डायरेक्ट पसंद नहीं, वसीले से आए। अबे जब अल्लाह को डायरेक्ट पसंद नहीं तो तुम डायरेक्ट वाली जमा क्यों बनाते हो? पहले डायरेक्ट डायरेक्ट। कुछ लोगों ने इरादा किया बगदाद शरीफ जाएंगे, काय को? अरे बगदाद शरीफ जाएंगे सरकार गौसे पाक,
پیرانے پیر دستگیر روشن ضمیر کی بارگاہ میں اپنا اپنی ضرورت بتائی بھائی بھائی ہماری مشکل حل کریں گے, بہت ہم مشکل ماں ہیں. یہ بولتا ہے ڈائریکٹ, اجمیر جا کا سوچا تھا ڈائریکٹ, جو لینا دینا ہو ڈائریکٹ. ان ڈائریکٹ والوں سے بڑی نرمی سے, بڑی مدھورتا سے, بڑی مٹھاس سے, بڑی نرمی سے اور بہت اچھے ڈھنگ سے, بڑے موئے طریقے سے ہی کہے گئے, بھیا اگر ڈائریکٹ جانے کا پکا ارادہ کیے ہو تو ڈائریکٹ آیا کرو, آؤ ڈائریکٹ, جاؤ ڈائریکٹ. آوت ہو وسیلے سے, آتے ہو وسیلے سے. آ جائے کوئی لڑکا بغیر باپ کا, بڑا برا حال ہوگا. یہ ہو سکے کہ ہم دونوں بچے کا باپ کا نام نہ جانی, لیکن بکوا تو ہے, چھپا نہیں ہے چھپا ہے, لیکن باپ تو ہے, ڈی این اے سے پکڑا جا سکے. ایک کتنا بڑا بچہ ہوتے جب پیدا ہوتے, انداز جیسے ہی ڈیلیوری ہوتی وہ کا سائز کیا لگ بھگ دیکھے ہو, ہاں کوئی نہ کوئی تو دیکھتا ہے, چاہے گائی دیکھے چاہے مائی. ایک چھوٹا سا وجود, اتنا چھوٹی سی باڈی ہے, وسیلہ ابا, بغیر ابا کے نہیں. ایک ابا کا کہیں نہیں, بہو کا ابا, بہو کا ابا, ابا کے ابا, ابا کے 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 ابا, ایسا تک کہو تو سائڈ ہے جاتا تب تک پہنچو. ابھی تو ایک سائڈ ہے نا, دوسری سائڈ اما, اکیلا ابا کیا کر لے گا, مائی چاہیے, اور مائی بھی اکیلی نہیں آئی, ہو کی اما, اما کی اما کی اما کی اما کی اما کی اما, گھنٹن کرو تو شاید ہر گھر ہوا تک پہنچ پاؤ. ایک چھوٹی سی باٹی لاکھوں وسیلہ, اور جاؤ گے ڈائریکٹ. یہ تو بہت موٹی سی عقل کی بات, تمہیں چھت پر جائے گا ہے کہ 12 سیڑھی 16 سیڑھی 18 سیڑھی بناتی کہ نہیں. اور اوپر جانا ہو تب بابو سیڑھی سے نہ جا, 50 سٹوری لفٹ کے وسیلے سے جائے, سیڑھی چڑھ کے 50 مالا پر نہ جائے, نہ تو سیڑھی سے جائے گا کھٹیا بہائے گا. اب اوپر جائے گا لفٹ کا وسیلہ, اور اوپر جا رہا ہے تب ہیلی کاپٹر کا وسیلہ لے, اور اوپر بوئنگ کا وسیلہ لے, اور اوپر جمبو جیٹ کا وسیلہ لے. 200 میل پر ہوا ہے, اکرے بعد کا ہے ہی جانے کا ہے تو اسپوٹنک کا وسیلہ لے. ابے چاند تک جانے کا پلان ہے تو پھر راکٹ کا کا مطلب, جتنا اوپر جانا ہوئے ویسا ہی مضبوط وسیلہ ہوئے. اب میرے خدا سے بڑا کوئی نہیں, وہاں تک جانے کے لیے میرے نبی سے بڑا وسیلہ بھی کوئی نہیں. ہم بھیجے ہیں, بھیجے میں بیٹھائیے. وسیلہ کے بارے میں ایک بات بتائی, بہت ہم شانتی ہو, آئی پیس لونگ نیچر ہے میرا, اور میں اس آدمی کو بہت قیمتی سمجھتا ہوں جو میری ملامت کرے, اس لیے مجھے کوئی ٹینشن ہی نہیں رہتا. تو میں تو ویٹنگ ہال میں رہتا ہوں, کاش یہ کنڈم کرے میرے کو, انسلٹ کرے کچھ,
जो बेसलेस हो खुदा करे और करे मजा की हरी मिर्ची की जे का आदत पड़ गई है वो की तसल्ली तो सुरनामे में होगी छुटकी वाली से इतनी खतरनाक मिर्ची रही हम सोचा कि अगर एका इंडिया के कवनो बिरयानी की देग में डाल दी तो कुल चवलवा बाहर आ जाएगा और कवनो कबर में चेका छोड़ दिया जाए कफन फाड़ के निकल पड़े तो हम पीस लविंग नेचर रखी थे वो हिसाब से हम झगड़ा नहीं करते अगर हमसे कोई कहे वसीला जरूरी है वसीला जरूरी है हम कहेंगे बेशक क्या कहेंगे एक मैंने ही बोला वसीला जरूरी नहीं है हम कहा बेशक आपको ही हुआ शक आज हाशमी मियां को कहा हो हुआ दोनों बेशक वसीला जरूरी है नो डाउट वसीला जरूरी नहीं है नो डाउट वसीला जरूरी है हाँ जरूरी नहीं है हाँ वसीला जरूरी है एक मैंने ही बोला है वसीला जरूरी है हम कहा बेशक और दूसरा आदमी बोला वसीला जरूरी नहीं है आप पढ़ गए हो सस्पेंस में कि ई का मामला अरे भैया समझा करो दई अरे तू नीचे से छता में जाओ तब ना वसीला चाहिए तुम्हें 50 माला जाए का है तब ना लिफ्ट का वसीला चाहिए तुमका 27,000 फीट ऊपरा जाए का है तब ना हवाई जहाज का वसीला चाहिए अबे कोई का खिड़की खोल के बिल्डिंगिया में से ढकेल दिया जाए तो निशमाने के लिए वसीले की क्या जरूरत स्टोरी खिड़की खोल के मेहरारू ढकेल दी बिला तिलाक के तिलाक हुई ढकेल के कई बार 1, 2, 3 आई एम फ्री का मतलब अगर हवाई जहाज पे 27,000-28,000 फीट ऊपर जाना तो फिर हवाई जहाज का वसीला लो जंबो जेट का लेकिन एयर होस्टेस से कोई बदतमीजी की दरवाजा खोल के फेंकिस तो 27,000 से नीचवा हवाई में वसीला लाइक किया कौनो जिन बिचवा में आए जाए मैं आई हेल्प यू वसीला हम तो वसीला नहीं जी हम डायरेक्ट जा रहे तो वसीला चाहिए जब नीचे से ऊपर जाओ नीचे से ऊपर और नहीं चाहिए जब ऊपर से नीचे आओ तो अब अगर कोई कहे हॉलैंड में वसीला जरूरी है हम समझ जाएंगे नीचे से ऊपर जा रहा है नहीं वसीला जरूरी नहीं हम समझ जाएंगे ऊपर से नीचे जा रहा है अबे ऊंच के लिए वसीला है नीच के लिए वसीला नहीं तब अल्लाह ने डिक्लेयर कर दिया देख काबे में भी मैं नहीं मिलता मैं तो अपने हबीब से मिलता तो जब अल्लाह ने चाहा कि उमर खुदा तक पहुंचे तो खुदा तक खुदा नहीं ले गया रसूल तक ले गया और जब रसूल ने उन्हें वापस किया तो खुदा तक पहुंचे शॉर्टेस्ट पॉसिबल वे में अलम ख्याल में मैंने पूछा हजरत उमर मौला उमर आका उमर आप ही बताओ अल्लाह मिला कब अल्लाह मिला कब
सारा इतिहास बोले लगा हुजूर की उनकी जबान में रसूलुल्लाह मिले जब अल्लाह मिला तब इन्हन से पूछो कि उमर को खुदा बगैर नबी के मिले नहीं मिलता, तुम्हें कैसे मिली? अल्लाह मिला तब, रसूलुल्लाह मिले जब। अब हल्के हल्के में ले, रसूलुल्लाह मिले जब, अल्लाह मिला तब। अच्छा, रसूल के मिलने से पहले तो आप मिला रहा, बहुत कुछ मिला, मक्का मिला, हरम मिला, कब्जा मिला, कुंजी जनाबे अबू तालिब के हाथ में थी, दबंगई मेरी थी, हालत कुफर में भी मेरा सब कब्जा था, बकाबे इब्राहिम पे कब्जा था, मुताब पे कब्जा, जमजम के कुएं पे कब्जा, पूरे हरम पे कब्जा, खुदा नहीं मिला। गौर करो, पूरे काबे पे कब्जा, खुदा नहीं मिला। जब नबी मिले तब खुदा मिला। फारूक आजम ने भेद खोल दिया, काबे पे कब्जा करने से खुदा नहीं मिलता। अपना बड़का बड़का इस्लाम दिखावे के लिए कहते हमारा कब्जा है, मुसल्ले पे कब्जा है, मुताब पे कब्जा है। अरे कब्जा तो अबू जहल का भी रहा, काउ मुसलमान रहा, कब्जा तो कुफर की हालत में उमर का भी रहा, कब्जा तो जनाबे अबू तालिब का भी रहा। कब्जे से खुदा नहीं मिलता, दामने मुस्तफा हाथ में आ जाए तो खुदा मिलता है। और दूसरा जुमला दे रहा हूं, काबे पर कब्जा करने से इंतजाम मिलता है, इंतजाम मुस्तफा मिल जाए तो इस्लाम मिलता है। इस्लाम इंतजाम टेम्पोरेरी है, इस्लाम परमानेंट है। कभी कब्जा उस पर मुशरिकों का काबे पर, कभी कब्जा यजीदियों का, कभी कब्जा मरवानियों का, कभी कब्जा राबजियों का, कभी कब्जा पत्नियों का, कभी कब्जा किसी का, आज कब्जा तेरा, कब्जा तो बदलता रहता है। इस्लाम तनातन है, इस्लाम परमानेंट है। तो टेम्पोरेरी तुझे दिया गया, परमानेंट सुन्नियों को दिया। अरसलना का हमने भेजा, ये बहुत जरूरी होता है। ये जो आने वाला है कहां से आया? आप लोग काय अली गई बोला था, फिर मारे बोल तो कि आए तो हो वही जना सौ बरस पहले डेढ़ सौ बरस सरनम आए तो यूपी से आए तो यूपी की भाषा लाए, जो पंजाब से यहाँ आया है वो पंजाबी बोल रहा है, कुछ स्टूडेंट यहाँ आए हुए हैं चाइना से वो चाइनीज बोलते हैं। हमारे यहाँ इंडिया में ब्रिटिश लोग पहुंचे, कॉलोनी बनाई, तो जब अंग्रेज गया इंडिया में तो अपने साथ इंग्लिश भी ले गया, इंग्लैंड का कल्चर भी ले गया, इंग्लैंड का खान पान कपड़ा लगता असल इंग्लैंड का नहीं हुआ। जे जहां से आता है वहीं से माल लाता, वहीं से जबान, वहीं से ख्याल, वहीं से नजरिया, वहीं से विचार। तो जो चाइना से आएगा वो चाइनीज कल्चर लाएगा, अमेरिका से आएगा अमेरिकन कल्चर लाएगा, इंडिया से आएगा तो इंडियन कल्चर, इंडियन जबान, इंडियन माइंड लाएगा, इंडियन पसंद लाएगा। ये रसूल आप कहां से आए? ये तो अल्लाह ने भेजा है, अल्लाह की मर्जी लेके आया है, अल्लाह की पसंद लेके आया, अल्लाह की मार्फत लेके आया। और अल्लाह का कौन हैसियत से यहां बताया जा रहा? शाहिदा, गवाह बना के भेजा, गवाह, आई विटनेस। एक आदमी कोर्ट में गवाही दे के लिए गया, कहीं गए हाथ में ये क्या हुआ था, कहा मर्डर तो हुआ था। अच्छा, क्या
अब्दुल गफूर ने अब्दुल सगूर को मारा। मिसाल दे रहा ताकि समझ में आए कि प्रोसिक्यूशन डिफेंस, अब्दुल गफूर ने अब्दुल सगूर को मारा। जज ने पूछा गवाह से, तू था कहां उस वक्त? कहा उस वक्त मैं इंग्लैंड में था। अबे मर्डर जेल हाउस में हुआ तो इंग्लैंड में था, गवाही कैसे देता है? हाजिर तो था ही नहीं, तो गवाह का हाजिर होना जरूरी है। एक दूसरा गवाह दिया, बड़ा काला काला मोटा डार्क काला चश्मा अठिया लगाई थी, घुसा कोर्ट में, आई विटनेस बॉक्स में खड़ा करके पूछा गवाह, जब जल हाथ में मर्डर था तू कहा था? हम वही थे, जहां मर्डर हुआ वही जगह हम रहे। अब ये गवाही चल रही थी कि जज ने देखा कि रूम में कोई लाइट ज्यादा नहीं है, तब काहे ये काला चश्मा पहन के? अरे काला चश्मा धूप से बचने के लिए हो, रूम में हल्का फुल्का डार्क पहनवाई से रूम है, लाइट से काम चल रहा है और लाइट भी एकदम लाइट है, तब का ही ये डार्क चश्मा लगा है? अपने कलर से कहीं चश्मा उतार भी इसका। जब चश्मा उतारा गवा तो दूनो दुकान पर सूर अंधा, गेट आउट। अबे गवाह का नासिर होना जरूरी है, ये अंधा कहां से ले आए गवाही के लिए? तो गवाही वही दे जो मौके पे हाजिर हो, अखिया से देखने वाला हो, नासिर हो, हाजिर नासिर हो। रब ने कहा आपने शाहिद बनाया, मेरे मुजद्दिद ने कहा तब तो हाजिर और नाजिर बनाया। कहता ऐसा है कि थोड़ा बैकग्राउंड बताई दी ताकि अगली बतिया समझ में आवे, में सुविधा रहे, आसानी रहे, कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर को रब ने सबसे पहले बनाया, अव्वलो मा खलक अल्लाह नूरी, सबसे पहले अल्लाह ने मेरा नूर बनाया। आज जब सबसे पहले नूर बनाया तो उस नूर ने सबसे पहले क्या देखा? अल्लाह को देखा। अभी हमारे नूर चश्म नूरानी मियां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोल रहे थे, उनका एक जुमला ले लेता हूं, तो सबसे पहले रसूल पाक के नूर ने खुदा को देखा, वाहिद देखा, वहदानियत देखी, अहद देखा, अहदियत देखी, समद देखा, समदियत देखी, जात देखा, सिफत भी देखी। चलो इसको ही ड्रॉप। अब आप अपनी मामूल की जिंदगी में यह फैजुल इस्लाम एक पुराना इदारा है और इसमें मैं इससे पहले भी बोल चुका हूं, अपनी प्रीवियस विजिट में मैं यहां तकलीफ कर चुका हूं, और अल्हम्दुलिल्लाह ये सुन्नियों का एक बहुत मुतहर्रिक प्लेटफॉर्म है। अब यहां के इमाम साहब हैं, दादा में इमाम जो इमामत कर रहे हैं, ओ, ओ, इंडिया से आए हैं वो फारस, मौलाना फारस साहब तिबला मदद लिया। अब मसला आवा रमजान का चांद का है, 29 शाबान चल रही है, मिसाल दे रहा हूं, 29 शाबान है, चांद देखो भैया, तो चांद देखने के लिए इंतजार में बैठे हैं मगरी बैठे, कोई देखने वाला ही है? और रमजान के चांद के लिए एक गवाह भी काफी है, एक आदिल गवाह मिल जाए इलाज हो जाइए, मगर ईद का चांद एक से ना ही हुई है, दुई छू कहे इस्लाम बड़ा साइकोलॉजी है, बहुत साइकोलॉजिकल है, बहुत नेचुरल है, रोजा रखे के लिए कोई झूठ ना बोली।
बड़ा छोड़े के लिए दीने फितरत है ना, तो आप नेचर जाने एक बार आया आदमी शरीयत का पाबंद चेहरा मोहरा में फर्स्ट क्लास ब्यूटीफुल हैंडसम अट्रैक्टिव क्राइटेरिया आवाम का मौलाना फारस साहब ऐलान कर दो आज तरावी जरूर का चांद देखे नहीं सुने अरे भैया दिमाग खराब मत करो, गवाही दिए देने के लिए देखना जरूरी है, चांद देखे हो तो आप फिर तीन चार आए, अरे अब तो ऐलान करो, तीन चार से पूछा आपने देखा है नहीं सुने खबर सच्ची है, फिर वो का कलम धई दी, फिर तीन ठू और आए हमहू सुने, फिर दू और आए हमहू सुने, ये कलम उठाओ थे जब कहते भाई सुने हो तो धई दे, देखे वाला चाहिए ना, तो जो मुअज्जिन रहा ना जो अजान दे बांगी वो बोला मौलाना फारस से इमाम साहब कहो तो दरोजवा बंद कही दी, सुने वाले सब आवते कहो तो दरोजवा बंद कही दी, सुने वाले आवते तो मौलाना फारस कहे नहीं रुके रहो शायद देखने वाला आ जाए, रुके रहो शायद देखने वाला आ जाए, और हुआ भी आधे घंटे के बाद एक आदमी आया एक आदमी सांस लेके और कहा मौलाना फारस साहब ऐलान करो, तू देखे हो कहा सुने हो नहीं हम सुने नहीं है हम देखे हैं हम चांद देखे हैं, पर मौलाना फारस ने कलम उठाया कागज उठाया शहादत शनाई मिल गई ऐलान कर दिया आपकी तरावी भी शुरू करो कल से रोजा रखो, देखने वाला मिल गया, और जब वो गवाही दे के गया तब मौलाना फारस ने कहा मुअज्जिन से अब दरवाजा बंद करो, देखने वाले के बाद दरवाजा बंद होता है, गवाही का दरवाजा देखने वाला आ जाओ उसके बाद बंद किया जाता है, बिना तशबीह 1,24,000 अंबियाए किराम गवाही देने आए वहदहू ला शरीक है उसके सिवा कोई माबूद नहीं, आदम ने कहा उसको एक है वहदहू ला शरीक है अकेला है, नूह ने कहा वो एक है, मूसा ने कहा एक है, इब्राहिम ने देखे हो कहा नहीं हमने सुना है मगर हमारा इल्म कतई है यकीनी है वही इल्म इलाही का पहचान है हम पे, हम जानी पहचानी हाँ देखे भाई और मूसा सलामा कई मूसा कमाऊ नहीं देखे तो देखा रहा तो सिफत की तजल्ली रही वह डायरेक्ट नहीं रहा दूर के वसीले से, अबे जब नबी को वसीले से खुदा दिखता है तो तू कौन मेल के उम्मती हो कि वसीले से इनकार करते कौन रकम के उम्मती हो, मगर वो भी जो मैंने देखा वो सिफत की तजल्ली थी, तो 1,24,000 का वो बेश अंबिया आए दो आए हमने सुना हमारी शमात यकीनी है हमारा इल्म यकीनी है देखा नहीं न्यू हाँ हम देखे नहीं गवाही हमारी सच्ची है लेकिन देखे नहीं, या तू देखे नहीं, अय्यूब देखे नहीं, शोएब देखे नहीं, इलियास देखे नहीं, इब्राहिम देखे इस्माइल इसहाक देखे नहीं, जब तक सुनने वाले आ रहे थे गवाही का सिलसिला जारी था, और जैसे ही 12 रबीउल अव्वल की सुबह सादिक को 40 साल की उम्र में पारान की चोटी पर बोला कि मैं गवाही देता हूं अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, तो
लोगों ने पूछा क्या तुमने भी सुना है, तो मुस्तफा बोले नहीं मैंने देखा है। आखिरी नबी हो गए, सुनने वालों का जब जमाना था तो सिलसिला जारी था, अब देखने वाला आ गया, आई विटनेस आ गया, शाहिद आ गया, गवाह आ गया, चश्मदीद गवाह आ गया। दरवाजा बंद कर, एक साहब का दिमाग खड़ा हुआ, कहे हम हूं नबी, हमने कहा तोरा परिवार तो का गुलाम कहे, तोरी अम्मा तुम्हें गुलाम कह के पुकारे, तोहरा बाप सारी जिंदगी गुलाम कही, तो गुलाम तो नबी होते नहीं। कहा उसे धीरे से खाली पूछा, तू नबी अलग देखे हो? नहीं देखे, नहीं है, सुने। अबे जब सुने है ना तो तब काहे नहीं आए जब सुनने वाले आ रहे थे, अब आवे की का जरूरत जब देखने वाला मिल गया। इन्ना सल्ला का शाहिदा, हे महबूब हमने तुम्हें चश्मदीद। वाखर दावाना लिल हम मुस्तफा जानी रहमान उसके मौला अली, जिसके मौला नबी उसके मौला अली, इस हदीसे मोहब्बत पे लाखों सलाम मुस्तफा जाने से जिलानियो खाजे खाजगा मेहरो माहे वेलायत पे लाखों सलाम मुस्तफा जाने रहमान पे लाखों सलाम शम्मे बसुने शाह पे लाखों सलाम मुस्तफा जाने रहमान पे लाखों सलाम शमे बज़्मे हिदायत पे लाखों सलाम जिसका गम सीने मुस्तफा में रहा, जिसका गम सीने मुस्तफा में रहा,
हाशमी ऐसी उम्मत पे लाखों सलाम मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम शमे बज़्मे या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावातुल्लाह अलैका अशरफी आका करके दुनिया से कनारा रखता है तुमसे सहारा लो खबर जल्दी الوكيل نعم المولى ونعم النصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين حضرات محترم علماء کرام کے لیے راستہ چھوڑ دیجیے وہ